को इसकी टांग जहाँ से उसको खिंचाओ महसूस दर्द हो वहाँ पे छोड़ दो, लेकिन जहाँ पे खिंचाओ वहाँ तक को लेके जाना है। ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 हल्का से इधर से भी प्रेस करना हाथ में, बस इधर रखना है आपको। वो जोर का नहीं लगाना क्योंकि बच्ची है तो फ्रैक्चर वगैरह आने का। बस यहाँ से आपने ऐसे पकड़ना है, इसकी टांग बिल्कुल स्ट्रेट करना है। इधर की 1 2 3 4 5 6 7 8 9 रिलैक्स। इसी तरह दूसरी देन आपने क्या करना है, बच्चे क्लोज करो, टांग ऊपर करो, बंद करो। ये आपने ऐसे यहाँ तक इसको नीट चेस्ट लेके जाना है। ठीक है, उसको टाइट ऐसा नहीं, इसलिए इस तरह का तब भी खत्म होता है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 फिर ऐसे कुछ बंद करो। ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ठीक है, इसी तरह इसमें। दूसरा, इस पाँव को आपने पहले सीधा करना है। जो फुट ये देखिए ये इस तरफ आ रहा है, ठीक है, वो उस तरफ जा रहा है वेलगस में, दोनों पाँव आपस में उधर। जब आपने जैसे वो एंकल पम्प्स देने हैं, पहले आपने पाँव को इस तरह सीधा करना, सीधा करके फिर आपने पीछे जाना। इस तरह नहीं करना कि यहाँ से आप नहीं, पहले ये फिर ये, ठीक हो गया। दूसरा, आपने इसके जो फुट के नीचे इसको कोशिश करें कि बॉटल एक पानी की ले लें, ठीक है, पानी उसमें भर लें, छोटी बॉटल, उस फुट के नीचे रख के ना इसे कहना है कि ऐसे ऐसे कर, या कोई बॉल ले लें या कोई चीज़ ले, वो आपने इसको ये टेस्ट दिखाना है, ये टेस्ट दिखाना है। अच्छा, तो आपने बॉटल रखनी है और उसको आगे पीछे फोल्ड करना है, बॉल हो जाए। जितनी दफ़ा मैक्सिमम ये करे उसके लिए बेहतर है। एक्सरसाइज दिन में 3 दफ़ा करवानी है, सुबह दोपहर शाम, 15 रेपिटेशन के साथ विद 10 सेकंड होल्ड। मैंने बताया 10 सेकंड होल्ड, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ठीक हो गया। कितनी देर तक? 15 रेपिटेशन, 15 दफ़ा, 15 दफ़ा इस तरह, 15 दफ़ा इस तरह, ठीक है। फिर आपने इसको जो है वो बॉटल वाला कराना है, बॉटल रख के 1 2 ऐसे, ये भी जितनी दफ़ा मैक्सिमम कर ले। फिर आपने इसको कोशिश करना है कि एक टॉवल देना है, ये टॉवल है, ठीक है। इसकी नी जो है जी यहाँ पे, ठीक है, सीधी स्ट्रेट दोनों लेग्स हैं, नी दोनों स्ट्रेट हैं, ठीक है। इसका जो नीचे ऐसे फुट रखेगी, ठीक है, और टोस से ऐसे ऐसे टॉवल को पीछे करना है, अपनी तरफ खींचना है। ये इसकी वहाँ पे ये स्टिल रहेगी एक जगह पे, ठीक है। ये जब खड़ी होगी तो बैठेगी या खड़ी होगी, ये खड़ी होकर बैठ के करवाना है। खड़ी होकर कर ले तो बेहतर है, बैठ के करे तो भी बेहतर है, लेकिन लेट के तो हो नहीं सकती। कवर रख के उसको कहना है कि उसको पीछे पुश करना है, ठीक है। उससे ये होगा कि बेसिकली हमने इसकी आर्च डेवलप करनी है। इसकी स्टेप फ्लैट फुट है, इसका हमने आर्च डेवलप करना उस टावर से। और इसको जो है वो सैंड वॉक, रेत पे, ठीक है, सैंड वॉक और साइकिलिंग जो है वो। अच्छा, सैंड वॉक सब किस तरह होता है? सैंड वॉक इस तरह होता है कि गीली रेत है, ठीक है, ठीक है। जब उस पर ये पाँव रखेगी जी, तो फ्रंट टोज और बैक ये दोनों इसकी उसके अंदर जाएंगी, हाँ, और सेंटर impression में बन जाएगा। इम्प्रेशन बन जाएगा ये वाला, ठीक है, ठीक है। ऑटोमेटिकली उसको जो है तो वो अगर हम कोई चीज़ बर्तन में वो रख लें, बर्तन में रख लें, कोई किसी जगह, बच्चों के लिए तो करना पड़ता है, नहीं, खास करेंगे, कर करेंगे। 5 फुट की जगह एक रख लें, खेलती भी स्कूल है। ठीक है, हाँ जी, हाँ जी, 5 फुट की जगह रख लें, ठीक उसमें है। रेत डाल दें, ठीक हो गया, ठीक है। इसको उधर चलाएं, फिर उधर से बैक लाएं, फिर आगे चलाएं, डन हो गया, ठीक हो गया। बस उसमें ये ठीक हो। अच्छा, दूसरा इसको क्या करना है आपने कि ये ठीक है, ये सिर्फ खड़ा नहीं है, चलाना नहीं, कैसे सिर्फ उसे? खड़ा, खड़े हो गए, सिर्फ टो पे खड़ा हो, ये ऐसे, अच्छा, ठीक है, ताकि उसकी, ठीक है, हील उठे, ठीक है। ये आपने 10 सेकंड इसी तरह ये भी करते हैं। बस ये चीज़ें आप। अच्छा, अपर लिम्ब कौन सी वीकनेस आ रही है? दोनों ही आते हैं। दोनों आती, कुछ भी नहीं करना, सिर्फ आपने थोड़ी सी ये स्ट्रेट करके ये स्ट्रेचिंग देनी है, इतनी कि जो बियरेबल हो, ज़्यादा नहीं खींचनी, ऐसे करके ये ऐसे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ताकि इसकी मसल जो वीक है वो स्ट्रॉन्ग हो। जब स्ट्रेच पड़ेगा मसल को ऑटोमेटिकली स्ट्रॉन्ग होगा। इसी तरह आपने इसको कहना है कि
बेटा बाजू ऊपर ऊपर जोर लगाओ ना, हाथ से जोर लगाओ ऊपर, जोर लगाएं। ऊपर जोर लगाओ। ये इस तरह इसको जोर लगाना है, आपने नीचे की तरफ जोर लगाना, ठीक हो गया। ये ऊपर की तरफ जोर लगाना, इसी तरह दोनों बाजू। देन इस तरह बंद करो ना, ऐसे करो, ऐसे, हाँ ये इस तरह स्ट्रेट पीछे ले जाओ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 देन स्ट्रेट, फिर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। उससे ये होगा कि इसके जितने मासेज हैं उसको, ठीक है। अब ऐसे ट्विंकल ट्विंकल करो, ट्विंकल ट्विंकल ऊपर पूरा दोनों हाथ खड़े दोनों करो, हाथ स्ट्रेट करके ऊपर कर। ऐसे अब ऐसे ऐसे करो, ट्विंकल ट्विंकल करें। ट्विंकल ट्विंकल। ये भी 10 टाइम्स। 10 क्या मैक्सिमम जितनी हाँ, इजीली मैं- कर मतलब सकते easily हैं। आपने कर इसको जितनी जल्दी स्ट्रेंथ बची है फौरी तौर पर रिकवर हो जाए इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। तो स्ट्रेंथ इसकी डेवलप, फाइन। बस ये आप एक्सरसाइज। ये टेस्ट खुराक खाने वगैरह में